हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सौरभ कुमार और वर्बल मैथ्स बाय आवाज सैनी में मैं आपका स्वागत करता हूं। सर ने मुझे टाइपिंग टेस्ट के लिए कुछ गाइडलाइंस देने के लिए कई दिन से कह रखा था, बट मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। एक्चुअली मेरी अभी हाल ही में पोस्टिंग हुई है पोस्ट ऑफिस में पोस्टल असिस्टेंट के तौर पे। ये CHSL 2017 के एग्ज़ाम से मैंने क्लियर किया था, तो मुझे भली भांति पता है कि टेस्ट जो अभी आप लोगों का आने वाला है 26 नवंबर 2020 को, उसके लिए किस तरह की प्रिपरेशन लगेगी और आपको क्या क्या करने से सिलेक्शन मिल सकता है। तो अभी तो CGL की CPT भी होने वाली है, जो कि वर्ड प्रोसेसिंग भी उसमें आता है, जो कि सेम डिट्टो यही फॉर्मेट रहता है टेस्ट वाला ही। बस थोड़े से चेंजेस होते हैं कि CHSL वाले टाइपिंग में इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट चाहिए होता है और हिंदी में 27 वर्ड पर मिनट चाहिए होता है। 27 वर्ड पर मिनट का मतलब है कि एक वर्ड को आप 5 की कैरेक्टर या की डिप्रेशन मान के चलें तो 35 वर्ड पर मिनट इज इक्विवेलेंट टू 1750 1750 की डिप्रेशंस। तो ये आपको 10 मिनट के अंदर करने होते हैं CHSL के अंदर। वहीं अगर हम वर्ड प्रोसेसिंग इन CPT की बात करें CGL वाले टेस्ट में, तो उसमें 27 वर्ड पर मिनट चाहिए होते हैं मात्र इंग्लिश में। तो ये थोड़ा सा ईजियर पड़ता है CGL वाला। लेकिन अब थोड़ा सा मॉडिफिकेशन ये भी आया है कि हमें आज ही के नोटिफिकेशन में पता चल रहा है कि स्क्रीन देख करके अब टाइपिंग करनी है हमें। और पहले क्या होता था कि आपको एक A4 शीट में टेक्स्ट मिलता था, उसे देख के आपको टाइपिंग करनी होती थी, फिर वो प्रिंट आउट लेकर के आपको जमा करना होता था। तो थोड़ा सा चेंज आया है और ये बहुत बड़ा चेंज है, छोटा मोटा चेंज नहीं है ये। क्योंकि हम जब प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो आप सबको भी पता होगा कि इन जनरल हम लोग टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर से शुरू करते हैं, या फिर और कई वेबसाइट्स है वो, जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कि वो सब यूज करते हैं और उससे काफ़ी अच्छी स्पीड हमारी बन जाती है। लेकिन जैसे ही हम A4 शीट लेकर के प्रैक्टिस करते हैं, शुरू करते हैं, तो स्पीड घट के 60 या 70% रह जाती है सिर्फ। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि स्क्रीन पे देख के टाइप करना काफ़ी आसान होता है इन कंपेरिजन टू कि आपको A4 शीट पे कोई टेक्स्ट मिला है और आप उसे देख करके टाइपिंग कर रहे हैं। तो ये अंतर इसलिए आता है क्योंकि आपको बार बार अगर आदत नहीं है तो टेक्स्ट को बार बार देखना होगा, फिर स्क्रीन देखना होगा, फिर टेक्स्ट देखना होगा, फिर स्क्रीन देखना होगा। लेकिन अगर आपकी मसल मेमोरी हाथ की बिल्ड हो जाती है ऐसे कि आपको स्क्रीन देखने की ज़रूरत फिर नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ टेक्स्ट देख करके टाइपिंग कर सकते हो। तो ये समस्या तो इस बार से सॉल्व हो जा रही है, ऑन स्क्रीन देख के आपको टाइपिंग करनी है। तो आपको जितनी मैंने मेहनत की थी, या मेरे तरह और भी जिन लोगों ने 2017 CHSL से जॉब ली है, तो उनके कंपैरिजन में आपको सिर्फ आधी मेहनत करनी है और टाइम भी कम है। तो ऐसा नहीं है कि वो आधी मेहनत आप नहीं कर सकते हैं, एनफ टाइम आपको मिल रहा है। 26 दिन या फिर 30 दिन मान के चलो, तो उतने आपको मिल रहे हैं और वो आप कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ कि कीबोर्ड कौन सा यूज करें। कीबोर्ड, जो कि मैं सेंट्रल रीजन से आता हूँ, मेरा घर बिहार पड़ता है और अभी मुझे पोस्टिंग मिली है यूपी में, जौनपुर यूपी में। तो मैं सेंट्रल रीजन का जानता हूँ और यहीं का बताता हूँ कि वहाँ जो कीबोर्ड्स होते थे अक्सर HP और डेल के मिलते थे। बट इस बार जैसा बताया जा रहा है कि कई सेंटर्स पे एग्जाम हो सकते हैं, तो ऐसे में जरूरी नहीं है कि आपको यही दोनों कीबोर्ड देखने मिलेंगे, आपको और भी कीबोर्ड्स मिल सकते हैं। तो उसके लिए क्या किया जाए, आप सारे कीबोर्ड्स तो नहीं खरीद सकते, तो एक काम कर सकते हैं। जैसे अगर आपका कोई फ्रेंड सर्किल हो, तो एक बंदे ने हार्ड की वाले कीबोर्ड को परचेस कर लिया, दूसरे ने सॉफ्ट को कर लिया, तीसरे ने मीडियम को कर लिया, और बारी बारी से तीनों एक दूसरे का यूज कर रहे हैं ले करके। तो उसमें क्या होता है कि आपको कोई सा भी कीबोर्ड अगर मिलता है एग्जाम में,
तो आपको दिक्कत नहीं होगी, वो आप इजली आप उस पर टाइप कर सकते हैं। दूसरी बात ये है कि अगर मान के चलिए कि आप आपके दोस्त नहीं है, आप अकेले ही हो, आप किसी के साथ प्रिपेयर नहीं कर रहे हो, आपको ये है, और थोड़ा आप ऐसा भी नहीं कर सकते हो कि 4-5 कीबोर्ड आपने खरीद रखा है, तो वैसे केस में आप किसी कैफ़े जा सकते हो, वहाँ पे अलग अलग तरह के कीबोर्ड होते हैं। तो कैफ़े में आप जैसे पहले किया करते थे इंटरनेट सर्फिंग, वैसे आप ज्वाइन करके अपना कर सकते हो। तो ये तो हो गई कीबोर्ड की बात। दूसरा है कि मिस्टेक्स कैसे काउंट होते हैं। तो 2 तरह के मिस्टेक्स एसएससी काउंट करती है, एक हाफ मिस्टेक बोलते हैं, एक फुल मिस्टेक बोलते हैं। तो हाफ मिस्टेक्स में क्या हो जाता है कि स्पेलिंग एरर और रॉन्ग कैपिटलाइजेशन को यूज करते हैं। जैसे कि स्पेलिंग एरर में हमने वर्ड तो रहने दिया, जैसे फॉर एग्जांपल मैं अबाउट लेना चाहता हूँ, तो अबाउट में हमने AB लिखा, O छोड़ दिया, UT लिख दिया, तो वो स्पेलिंग एरर के अंडर आएगा। और उसमें जैसे कि 5 कैरेक्टर का आपका वर्ड है, तो आपका जो एरर काउंट होगा वो 2.5 कैरेक्टर काउंट होगा। इसको कहते हैं हाफ मिस्टेक की काउंटिंग। दूसरा हो गया कि रॉन्ग कैपिटलाइजेशन कर दिया। सपोज कि वर्ड स्टार्ट हो रहा है, सॉरी सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है किसी वर्ड से, आपने उसको कैपिटलाइज नहीं किया फर्स्ट लेटर को, तो वो जितने भी वर्ड का होगा, सॉरी जितने भी लेटर का होगा, उसका हाफ आपका एरर में चला जाएगा। ठीक है, सपोज कि द लिखना था, आपने T कैपिटल नहीं लिखा शुरू में, तो वो 3 लेटर का है, तो 1.5 लेटर का आपका एरर काउंट हुआ। ये सब ऐड होता जाता है। और जैसा कि हम जानते हैं कि एरर परसेंटेज 7% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आई थिंक 7% और 5% ऐसे ही कुछ है, या फिर मैं बोल रहा हूँ, अभी याद नहीं है, आप लोग देख लेंगे। तो उससे ज़्यादा एरर आप नहीं कर सकते। ये परसेंटेज किस पे कैलकुलेट होती हैं? टोटल नंबर ऑफ जितने कैरेक्टर आपके एड अप होके आए एरर में, वो टॉप में रहेंगे। बॉटम में रहेगा 1750, जो कि बताता है कि 1750 की डिप्रेशन की लेंथ है हमारी, इंटू 100। तो सिंपल सा है, वो आप एरर परसेंटेज अपने से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। दूसरे टाइप के एरर होते हैं फुल मिस्टेक्स के। तो फुल मिस्टेक्स में एडिशन, सब्स्टिट्यूशन और ओमिशन। अब ये क्या है एडिशन, सब्स्टिट्यूशन और ओमिशन? तो जैसे कोई पैसेज में आप कोई वर्ड एक्स्ट्रा ऐड कर दे रहे हैं अपनी तरफ से, वो आपको टेक्स्ट में नहीं मिला था, या फिर अभी स्क्रीन पे नहीं दिख रहा है, बट आपने टाइप कर दिया, ठीक है। या फिर एक ही वर्ड को आप 2 बार टाइप कर देते हो, तो वो भी एडिशन के अंडर आया। तो वो अगर आप 4 कैरेक्टर का नया वर्ड इंसर्ट कर दे रहे हैं अपने मन से, तो 4 कैरेक्टर की आपकी एरर मानी जाएगी। उसी तरह से ओमिशन है, कोई वर्ड था आपके पास, आपने टाइप नहीं किया, तो वो जितने भी कैरेक्टर का होगा वो फुल आपका एरर माना जाएगा। तीसरा है सब्स्टिट्यूशन, कि था कोई वर्ड और आपने वो टाइप ना करके कोई दूसरा वर्ड टाइप कर दिया, तो ये भी आपका फुल एरर के अंदर आएगा। तो इस तरह से आप अपने हाफ एरर और फुल एरर को काउंट करके ऐड कर सकते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये सब तो हो गया, हम प्रिपरेशन कैसे करें। और अभी जितना कम टाइम हमारे पास है, इसमें अगर किसी ने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है, तो वो अचीव कर सकता है या नहीं कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। वो आपको होगा कि आपकी प्रायोरिटी और कोई एग्जाम है कि नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास सिर्फ यही एक एग्जाम है कि मुझे टेस्ट क्वालिफाई करना है, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। और अगर आपको है कि मुझे CGL का मेंस भी लिखना है और आपकी जरा भी तैयारी पहले से नहीं है टाइपिंग की, तब मैं कहूँगा कि बिल्कुल आपको थोड़ी तकलीफ आ सकती है, ठीक है। ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत आसान भी नहीं है। मैंने देखा है कि अच्छे जाकर के वहाँ से डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर किसी का फर्स्ट टाइम होता है, तो वो वहाँ एग्ज़ाम टेम्परामेंट में थोड़ा नर्वस हो जाता है, चाहे तो उसकी 1-8% ज़्यादा एरर रह जाती है, या फिर वो पैसेज कंप्लीट ही नहीं कर पाता है। ऐसा कुछ देखने को आया है, तो उसके लिए थोड़ा आप ध्यान देंगे। बाकी अगर आपका सिर्फ सोल पर्पस यही है कि मुझे टाइपिंग निकाल के एक CHSL की जॉब लेनी है,
तो आप बिल्कुल 26 दिनों में आराम से इसको क्रैक कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि सॉफ्टवेयर कौन कौन सा यूज करना है। एक तो पहली बात कि आपको टच टाइपिंग जरूर आनी चाहिए। कुछ लोग होते हैं कि 1 या 2 उंगली से ही टाइप करते हैं और अच्छी खासी स्पीड भी गेन कर लेते हैं, लेकिन वो प्रेफरेबल नहीं है। बशर्ते कि आप टाइपिंग निकाल भी लेते हैं फिर भी आगे चल के आपको दिक्कत होगी। ठीक है, तो आप ट्राई करें कि टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर को यूज करके अपने सारे फिंगर्स के पोजीशन को याद कर लें, मसल मेमोरी में गेन कर लें, जिससे कि आपको कीबोर्ड देखने की ज़रूरत ना पड़े और बार बार स्क्रीन देखने की ज़रूरत ना पड़े। आप सिंपल टेक्स्ट को देख करके टाइपिंग कर सकें। तो उसके लिए टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर आपको बहुत मदद करेगा। उस पर एक डिसेंट स्पीड आने के बाद अब बात आता है कि हम अपनी एक्यूरेसी कैसे बढ़ाएं, स्पीड कैसे बढ़ाएं। तो उसके लिए 2-3 वेबसाइट मैं आपको बता रहा हूं। एक तो है keybr.com, keybr.com। तो इस पे आपको क्या होगा, इंडिविजुअल लेटर इस पे आप कमांड अगर बनाना चाहते हैं तो ये वेबसाइट उसके लिए काफ़ी अच्छी है। इस पे लॉग इन कर लें, आपका रिकॉर्ड्स भी रहेगा, आपने किन लेटर्स की तैयारी अच्छे से कर ली है वो आपको बार बार नहीं दिखाएगा। जिस पे आप मिस्टेक कर रहे हैं वो आपको बार बार आएगा। तो इंडिविजुअल लेटर्स की पकड़ ये आपको बता देगा। दूसरा है कि अगर आपका वर्ड्स पे कमांड बन गया है, अच्छा खासा स्पीड भी आ गया है और एक्यूरेसी भी ठीक ठाक है, तो अब आप क्या करना चाहते हैं कि एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाना चाह रहे हैं अपने तैयारी को। तो उसके लिए 10fastfingers.com ये एक वेबसाइट है। सारी वेबसाइट के लिंक मैं डलवा दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो 10fastfingers.com पे आप जब खोलेंगे तो उस पर 2-3 तरह के टेस्ट हैं। एक तो आप अपने स्पीड टेस्ट ले सकते हैं, मोस्ट फ्रिक्वेंट 1000 वर्ड्स ऐसे करके एक टैब आता है, उस पर जाकर के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। दूसरा जो सबसे बेनिफिशियल है वो है सॉफ्ट कोर मोड और हार्ड कोर मोड। ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि 1000 वर्ड्स की लिस्ट होती है जो मोस्ट कॉमन यूज होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, और उसकी प्रैक्टिस आपको करनी होती है। तो वो काफ़ी रिलेवेंट वर्ड्स उसमें डाले गए हैं जो कि आराम से आपको टेस्ट में देखने को मिलेंगे, चाहे कोई सा भी थीम हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स का हो, चाहे वो इन्वायरमेंटल हो, चाहे वो मॉरल लेसन का कुछ हो, चाहे पॉलिटिकल हो। तो उस तरह के सारे वर्ड्स उसमें कवर किए गए हैं 1000 मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्लिश वर्ड्स में। तो उसमें 2 मोड है, एक है सॉफ्ट कोर मोड। सॉफ्ट कोर मोड में क्या करना होता है कि आपका 50 वर्ड्स पर मिनट जब स्पीड होगा तभी आप अगले लेसन पे मूव करेंगे। वो सेक्शन में बटा हुआ है, 1000 वर्ड इकट्ठा नहीं आते हैं आपके, 50-50 वर्ड करके आते हैं शायद। तो जैसे ही आप एक ही लेसन को बार बार करते रहेंगे प्रैक्टिस, तो आपकी, ये मैं तब का कह रहा हूँ जब आपकी कीबीआर पे स्पीड करीब 35, 40, 45 दिखाने लग जाए, तब आपको इस पे आना है कि वर्ड आप प्रैक्टिस कर रहे हो आप। तो वर्ड प्रैक्टिस करते करते आपको होगा कि एक बार आप सॉफ्ट कोर मोड में 50 वर्ड्स पर मिनट पार कर जाते हैं तो अगले लेवल का आपका खुल जाएगा, फिर आप वो सब वर्ड पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इसके बाद क्या होता है कि हार्डकोर मोड कब आता है, जब आप इसको पूरा खत्म कर लेंगे तब हार्डकोर मोड आएगा। उसमें क्या होगा कि अब तक आप बैक स्पेस दबा सकते थे, आप कोई वर्ड गलत हो रहा था तो उसको फिर से ठीक कर सकते थे, या फिर अगर आप गलत भी दबा रहे हैं तो भी आपको ऑप्शन देता है कि आप करेक्ट कर सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया सॉफ्ट कोर मोड में। लेकिन हार्ड कोर मोड में ऐसा नहीं होता है। हार्ड कोर मोड में होता है कि 50 वर्ड पर मिनट एग्जैक्ट 100% एक्यूरेसी के साथ। ठीक है, ये काफ़ी कहेंगे कि डिफ़िकल्ट माना जाता है। आपका एक लेवल से दूसरे लेवल में मूव करने में आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, इसलिए क्योंकि पहला बात तो 50 वर्ड पर मिनट ना होगा तो अगला लेवल पे जाएगा ही नहीं, और दूसरा ये हो गया कि अगर आपने एक भी लेटर गलत कर दिया या फिर बैक स्पेस दबाने की कोशिश की तो वो फिर से ऑटो रीस्टार्ट हो जाता है।
तो इसका मतलब है कि गलती का भी कोई चांस नहीं है और आपकी स्पीड तो 50 होनी ही चाहिए। तो इतना कर लेने से उनको फायदा मिलेगा जो डीईओ को टारगेट कर रहे हैं। शायद मैंने नहीं बताया था, डीईओ डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपकी वर्ड जो रिक्वायर्ड होती है स्पीड वो 50 वर्ड पर मिनट है। तो कुछ लोग उसकी भी तैयारी कर रहे होंगे, तो सोचा मैंने कि उसके लिए बता दो। बाकी बहुत ज़्यादा स्पीड नहीं जा रहा है। अगर आप सॉफ्टकोर मोड को भी पूरा ख़त्म कर ले जा रहे हैं तो आप आराम से 35 वर्ड पर मिनट स्क्रीन देख करके तो आराम से कर ही लेंगे। ठीक है। दूसरा ये है कि ये तो वर्ड्स की प्रैक्टिस हो गई। आप उसमें कस्टम टाइपिंग में पैराग्राफ की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आपको पैराग्राफ आएगा और जैसा आपको आने वाला है एग्जाम इस बार स्क्रीन देख के टाइपिंग करनी है तो काफ़ी मदद मिलेगी। इसके अलावा बहुत सारे वेबसाइट्स हैं, बट मैंने यही 2 को फॉलो किया था और उससे काफ़ी मदद मिली थी। मेरा CGL भी क्वालिफाइड है। इस बार 584 नंबर आए हैं 2018 वाले CGL में, तो उसका CPT मुझे देना है दिसंबर में, तो मैं उसकी भी प्रिपरेशन कर रहा हूँ। बाकी इस बार के CHSL में मैं नहीं बैठूंगा। ऑब्वियस है कि एक जॉब अगर मिल चुकी है तो दोबारा पोस्ट क्यों ख़राब करना। तो अगर मौका मिलेगा कभी तो मैं बताऊंगा। अभी पोस्टल असिस्टेंट जौनपुर यूपी में मैं पोस्टेड हूँ, तो उसका कैसा जॉब प्रोफाइल वगैरह है, अगर कभी मौका मिला तो बताऊंगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग जॉब है। आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आपका ड्रीम पोस्ट भी हो सकता है कुछ लोगों का। कुछ लोग LDC प्रेफर करते हैं, कुछ लोग पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट प्रेफर करते हैं। तो ऑल द बेस्ट फॉर एग्जाम्स और अच्छा करो बस, और क्या। बाय बाय गाइस।